दोस्तों पानी तो गिर चुका है, अब थोड़ी बहुत धूप भी निकल चुकी है और धूप के साथ देखिए वो वहाँ पे इंद्रधनुष भी बन चुका है। गजब का नज़ारा और गजब का वाइब है। मैं थोड़ा पास जाता हूँ, ये देखिए दोस्तों कितना अच्छा लग रहा है। वैसे हम लोग इसको तो मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है दोस्तों। आपको कैसा लगा आप अपनी राय कमेंट में ज़रूर शेयर कीजिएगा, और वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।